अमेज़न के जंगल में एक ऐसी रिवर भी मौजूद है जिसमें पानी हर वक्त बॉयल होता रहता है। 6500 किलोमीटर लंबी धुआं निकालती हुई अमेज़न रिवर के उस हिस्से में मौजूद है जो पेरू में आता है। इस रिवर का टेम्परेचर 90 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस तक होता है। पूरे साल इस रिवर का पानी ऐसे ही बॉयल होता रहता है, लेकिन किसी को भी इसकी असल वजह अभी तक मालूम नहीं।